अरे बाकी कहाँ रह गए? आ रहे भाई आ रहे हैं। पीछे रह गए। देख लो अभी कुछ खास ये। तू स्मार्ट है यार भाई। थैंक्स ब्रो। ये हल्के में देते तेरे को। अरे हिंदी तो भी छोड़ दूंगा एक दिन। बाकी कहाँ गए? आ रहे घूमना आ रहे। ये कहाँ रह गए? पीछे है क्या भी? ये घूम लिया मुँह तो घूम लिया भैंस की। निकल चलो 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 चलो। एक और कहाँ गया? चलो तो आगे भाई शिमला एकदम मस्त अपने धंधे के साथ शिमला की वादियों में। MT-15 पहाड़ी बोलते हैं।